हाउ टू इंस्टॉल अ प्लास्टो सेल्फ क्लीनिंग टैंक। सबसे पहले प्लास्टो सेल्फ क्लीनिंग टैंक को सावधानी से साइड में रखें। अब ड्रेनेज सिस्टम तैयार करें। FDA रिड्यूसर जो टैंक के साथ इंक्लूड होता है, एल्बो, प्लास्टो यूनियन, UPVC पाइप, बॉल वाल्व सबको सही सीक्वेंस में प्लास्टो एडहेसिव लगाकर कनेक्ट करें। इसके बाद टैंक को प्लास्टो टैंक स्टैंड पर रखें और सभी कनेक्शंस की अलाइनमेंट चेक करें। अब तैयार ड्रेनेज सिस्टम को टैंक के बॉटम आउटलेट में प्रॉपर्ली फिट करें। बस प्लास्टो सेल्फ क्लीनिंग टैंक की इंस्टॉलेशन कंप्लीट है। डीलरशिप और प्रोजेक्ट इंक्वायरी के लिए अभी कॉल करें। प्लास्टो है तो गारंटी है।